भानु प्रताप दुबई में बहुत सारा पनीर बेचकर बहुत सारे पैसे कमा लेता है, जिस वजह से ये अपनी बीवी और अपने एक वीक यानी कि 7 बच्चों को भी अपने पास ही बुला लेता है और इस रूम में ईंट लगाकर सभी बच्चों के लिए बिस्तर लगा देता है। लेकिन इस रूम में ना तो खाना बनाने की जगह है और ना ही टॉयलेट करने की, जिस वजह से भानु प्रताप परेशान होकर इस रूम को डिजाइन करने के लिए डिजाइनर साहब को बुलाता है। अब हम इस साइड में 2 रेक लगाएंगे जिसमें इनके एक्स्ट्रा कपड़े रखे जाएंगे। इनके बीच में 2 स्टील के डंडे लगाकर इनके ऊपर प्लाई लगाएंगे जिस पर बैठकर ये सभी खाना खाएंगे। अब इस टेबल को नीचे करके इस पर मुलायम गद्दा लगाएंगे जिस पर पति पत्नी आराम से सोएंगे। इसके साइड